दोस्तों, आप देख रहे हैं हर गांव की आवाज़। मैं आपके साथ रीता देवी, और आज हम फिर से उसी सड़क पर आए हुए हैं जो अमरा देवी को जाती है जो मार्ग। आप देख सकते हैं कि कितना रोड जो है उखड़ी हुई है। उसके वजह से हम लोगों को 4 व्हीलर में दिक्कत हो रही है। तो आप समझ सकते हैं कि जो लोग साइकिल से या पैदल जाते हैं उनको कितनी तकलीफ होती होगी। तो हम अपने चैनल के माध्यम से प्रशासन से, अधिकारियों से कहना चाहते हैं कि अब जागने का समय है, जागिए और ग्रामीणों के हक की जो उनका हक है उनको वापस कीजिए। सड़क का दृष्टिकरण करवाइए क्योंकि बहुत ज़्यादा क्षतिग्रस्त है ये सड़क, और इस पर किसान, आम नागरिक आते जाते हैं। तो गुजारिश करते हैं कि आप तक हमारी